सध्या महाराष्ट्रामध्ये निवडणुकीची गर्मी सुरू झालेली आहे आणि या गर्मी काहीही बोलून जातात परंतु याचा परिणाम आम जनतेवर सुद्धा होतो संजय राऊतांनी व्यापाऱ्यांच्या विरोधामध्ये जे वक्तव्य दिलं त्याबद्दल व्यापाऱ्यांमध्ये अतिशय नाराजी पसरली सध्या संपूर्ण महाराष्ट्रामध्ये निवडणूक चालू आहे आणि येत्या वीस तारखेला महाराष्ट्रामध्ये विधानसभेचं मतदान होणार आहे आणि पहिले तर हे सांगू की प्रत्येक मतदारांनी भरून निघून मतदान जरूर करावे अशी की संजय राऊत जे शिवसेनेचे नेते आहेत त्यांनी काल व्यापाऱ्यांबद्दल एक स्टेटमेंट दिलं आहे त्यामुळे संपूर्ण व्यापारी संघटना है कि नाराज है सद्या जलगाव जामोद मतदार संघ व्यापारी मार्केट मध्य आहोत का दुकानदार है आरोप अपने विचार संजय राउत संजय राउत मनता व्यापारी सगे घेसल करता खोट बोलता संजय राउत जो है उनके वक्तव्य ऐसे हो चुके अभी कि तो उनको कोई बात उनसे करना समझो अपनी इमेज खराब करना है तो उद्धव तो जी ठाकरे ने कुछ ना कुछ उनके आड़ा घालना चाहिए 2019 में उस समय जब कोरोना था तो ये व्यापारी ही थे कि जिन्होंने उस समय अपनी जान पे खेल के जीव पे खेल के सब लोगों को किराना दिया मटेल दिया अंदर ढांगने दिया खाने का दिया और मेरे को तो लगता है संजय राउत जो है इनका कुछ मानसिक संतुलन थोड़ा खराब हो चुका है इनको एक आदि अच्छे मेंटल साइक से दिखा के उद्धव जी ने उसका कोई इलाज करना चाहिए और उनपे एक आड़ा घालना चाहिए संजय राउत मेरे को लगता है बिगड़े हुए लॉस्पिटर टाइप है कभी भी कोई भी कैसे बजा देते हैं उनका कोई नियंत्रण खुद पे नहीं है उनका मानसिक दिवालियापन हो चुका है तो मेरे ख्याल से कुछ ऐसी इलाज होना चाहिए ऐसी कहीं कहीं ना इलाज फैला पाई तुम्हारी दुकान है तुम क्या करते हो क्या बोलेंगे व्यापारी हूँ मैं और अगर मैं भीषण करता हूँ तो मैं अपने शरीर से खराबा करता हूँ अगर व्यापारी भीषण करने पे अगर आ गया तो कल चल के पूरा आरोग्य सबका खराब होगा और संजय राउत को यह समझना चाहिए व्यापारी या अपनी जान पर खेलकर अपने सभी स्वार्थ को दूर रखकर समाज के लिए अच्छा कार्य करता है आज व्यापारी ही है जो महाराष्ट्र की आर्थिक स्थिति को संभालने वाला व्यक्ति है उसका राजस्व मिलता है सब कुछ मिलता है और आज संजय राउत जैसा व्यक्ति जो बोलता है जो अपनी उम्र के हिसाब से हमें ऐसा लगता है कि उसकी बुद्धि कम हो चुकी है पर हमारा यही बोलना है कि व्यापारी के पर जो उसने नहीं। नहीं। आक्षेप जो किया उसका जाहिर निषेध करता हूं मैं और कोरोना काल के अंदर जब पूरी थोड़ी महामारी चल रही थी तो ये व्यापारी वर्ग ही था जिसने अपनी जान पर जोखिम लेकर अपने घरों तक के माल पहुंचा के दिया आम जनता की सेवा की और किसी भी, भी, भी प्रकार का कोई लूटपाट नहीं मचाई और अगर ये व्यापारी की बात करता है तो संजय राउत भी एक पेपर का संपादक है उसने अगर वो वहाँ पे कुछ गलत चीज करता है तो क्या वो भी गलत चीज करता है क्या आज एक आम खेत जो है वो पीकाता है उसके खेत में पीक लेता है उसको लाके व्यापार करके बेचता है तो वो भी कहीं ना कहीं व्यापार ही करता है तो क्या वो बेमान हुआ क्या एक शेतकरी को इसने हर वो वर्ग के शेतकड़ी मजदूर व्यापारी जितने भी है हर वो प्रकार से किसी ने किसी प्रकार के व्यापार कर रहे हैं और इसने सभी व्यापारी वर्गों का मन जो दुखाया है उसके लिए जाहिर माफी मांगे गेमारू व्यापाऱ्यांची तहे दिलून इच्छा आहे आणि आम्ही उसका जाहिर निश सुन आता ही जी लढाई आहे मतदानापर्यंत सुद्धा जाऊन टेकलेली आहे संजय राऊत आणि त्यांच्या मित्र पक्षांना मतदान करू नये असे सुद्धा मेसेज फिरू लागलेले आहेत या वक्तव्याबद्दल विदर्भ न्यूज च्या प्रतिनिधींनी व्यापारी मार्केट मध्ये जाऊन त्यांच्याशी चर्चा केली पाहूया काय म्हणतात व्यापारी महेंद्र मिश्रा विदर्भ न्यूज बुलढाणा ने दो लाख करोड़ जीएसटी के माध्यम से उनको इनकम हो रही है तो ये जो पैसा आ रहा है ये व्यापारी के माध्यम से आ रहा है आप जो फ्री की बाटो योजना की जो बार बार नियोजन ला रहे हैं कि हम महिलाओं को तीन हजार रूपए देंगे पांच हजार देंगे जो कुछ भी है खर्चा कर वाफी करेंगे ये जो पैसा है ये कहाँ से आएगा ये कोई आप आपके पार्टी फंड में से या आपके कोई वैक्तिक सैलरी में से नहीं देने वाले हो आप ये जो जो भी फंड है जितने भी आप बात कर रहे हो ये सब गवर्नमेंट का जो जीएसटी कलेक्शन होता है वो जो आता है उसके मार्फा आप इतना दम से बात कर रहे हो तो हम आपसे यही कहेंगे कि आप कृपया व्यापारी को राजनीति से दूर रखिए आप आपकी राजनीति करें हमें उससे कोई आपत्ति नहीं किंतु व्यापारी को अगर छेड़ोगे तो व्यापारी फिर आपको छोड़ेगा नहीं इतना आपने याद रखना तो हम आपसे यही कहते हैं कि आप जल्द से जल्द आपके इस वक्तव्य पर माफी मांगे और सभी और आगे से आइंदा भविष्य में आपसे इस प्रकार की कोई वक्तव्य व्यापारी के बदल नहीं आएगा आप ऐसी हमें कमिटमेंट करिए धन्यवाद व्यापार व्यापारान अपन अशीचे वक्तव्य दू नहीं अशी कमिटमेंट म्हणत हो आहे आपण परत दुसऱ्या एखाद्या व्यापाराजवळ जाऊया आणि त्यांचंही मत जाणूया संजय राऊतांनी जे चुकीचे वक्तव्य दिलेले आहेत व्यापारी वर्गासाठी मी त्यांचं चॅलेंज निषेध करत आहे म्हणजे सगळ्यांना आवाहन करत आहे की त्यांचे जे चुकीचे वक्तव्य आहे त्यांना काहीतरी विचार करून सगळ्यांनी आपले आम्ही विविध जागेंवर जाऊन विविध व्यापाऱ्यांशी चर्चा केली आणि त्यांची वेगवेगळी मतं आलेली आहेत आता ही जी संजय राऊतांची आणि व्यापाऱ्यांची लढाई आहे आता ती मतदानापर्यंत सुद्धा पोहोचली आहे आणि ही गोष्ट खरोखर सत्य आहे की कोरोना काळामध्ये जर का व्यापाऱ्यांनी साथ दिली नसती पर्सन समीर देशमुख सोबत महेंद्र मिश्रा बुलढाणा जाहीर विषय जाहीर विषय संजय राऊतांबद्दल अनेक व्यापाऱ्यांची वेगवेगळी मते आहे आपण इथून समोर जी एक अजून दुकान आहे तेथे सुद्धा जाऊया त्यांचंही मत घेऊया आपण आता दुसऱ्या दुकानदारांकडे आलो आहे त्यांनाही विचारूया की संजय राऊतांनी जे स्टेटमेंट दिलं त्याबद्दल तुमचं मत काय आहे जय राउत पहले जो उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि व्यापारी खोटा बोलता है तो सबसे पहले आप राजनेता लोग कितना खोटा बोलते हैं तो पहले आपकी उसपे मंथन करनी चाहिए आप व्यापारी को चोर ऊंचा बोल रहे हैं आप जो केंद्र सरकार है वो हर महीने पौने दो लाख करोड़ जीएसटी के माध्यम से उनको इनकम हो रही है तो ये जो पैसा आ रहा है ये व्यापारी के माध्यम से आ रहा है आप जो फ्री की बातों योजना की जो बार बार नियोजन ला रहे हैं कि हम महिलाओं को किन हजार रूपये देंगे पांच हजार देंगे जो कुछ भी है खर्चा वहाँ भी करेंगे ये जो पैसा है ये कहाँ से आएगा ये कोई आप, आप आपके पार्टी फंड में से या आपके कोई वैयक्तिक सैलरी में से नहीं देने वाले हो आप ये जो जो भी फंड है जितने भी आप बात कर रहे हो ये सब गवर्नमेंट का जो जीएसटी कलेक्शन होता है वो जो आता है उसके मार्फत आप इतना दम से बात कर रहे हो तो हम आपसे यही कहेंगे कि आप कृपया व्यापारी को राजनीति से दूर रखिए आप आपकी राजनीति करें हमें उससे कोई आपत्ति नहीं किंतु व्यापारी को अगर छेड़ोगे तो व्यापारी फिर आपको छोड़ेगा नहीं इतना आपने याद रखना तो हम आपसे यही कहते हैं कि आप जल्द से जल्द आपके इस वक्तव्य पर माफी मांगे और सभी और आगे से आईंगा भविष्य में आपसे इस प्रकार की कोई वक्तव्य व्यापारी के बदल नहीं आएगा आप ऐसी हमें कमिटमेंट करिए धन्यवाद व्यापाऱ्यांवर आपण असे चुकीचे वक्तव्य देऊ नये अशी कमिटमेंट म्हणत आहे आपण परत दुसऱ्या एखाद्या व्यापाराजवळ जाऊया आणि त्यांचंही मत जाणूया संजय राऊतांनी जे चुकीचे वक्तव्य दिलेले आहेत व्यापारी वर्गासाठी मी त्यांचा जाहीर निषेध करत आहे आणि सगळ्यांना आवाहन करत आहे की त्यांचे जे चुकीचे वक्तव्य आहेत त्यांना काहीतरी विचार करून सगळ्यांनी आपले वोटिंग करावं आम्ही विविध जागेंवर जाऊन विविध व्यापाऱ्यांशी चर्चा केली आणि त्यांची वेगवेगळी मतं आलेली आहेत आता ही जी संजय राऊतांची आणि व्यापाऱ्यांची लढाई आहे आता ती मतदानापर्यंत सुद्धा पोहोचली आहे आणि ही गोष्ट खरोखर सत्य आहे की कोरोना काळामध्ये जर का व्यापाऱ्यांनी साथ दिली नसती पर्सन समीर देशमुख सोबत महेंद्र मिश्रा बुलढाणा महेंद्र मिश्रा विदर्भ न्यूज बुलढाणा